वेलकम टू माय चैनल। बासंग पत्र खाइले केमिति सुखिला काश भल हो पार तार प्रोसेसटा भल कर शुणु। बासंग पत्र पाई बासंग पत्र को आगे भलसे ताको एमिति शिଳରେ बाटिकी कि ग्राइंडिंग करिकी ता रस 2 चामच काढ़ा भलसे ताको शिଳରେ छेची तार रस 2 चामच काढ़ा। आउ बासंग पत्र छेची सारा पर किसी अदा अदा 1 इंच 2 इंच पाखापाखि अदा भी नहीं कि अदा को से भाया ताको छेचिकी शिଳରେ कि जो भी हेमदस्ता जो भी आप पारे तार रस 2 स्पून रस आउ काढ़ा पड़ो। आगे आपणकर बासंग पत्र रस तापर अदा रस आउ आप मिसेबे 2 टेबल स्पून हनी ताको भलसे छणारे छाणीदेवे प्यूरीफाई हो गला। से 2 चामच हनी मिसई ताको भल से मिक्स करेंगे। मिक्स करके आप 2-4 दिन सकाଳେ सन्धारे खातु खाली पेटे देखिए आपको सुखला काश जो थंडार बर्तमान जो हो बहुत जल्दी भल हो। ओके बाय।